أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. محترم حاضرین کرام، خواتین اسلام، ہر طرح کی تعریف و توصیف، حمد و ستائش، کبریائی اور بڑائی، تحمید، تمجید اور تسبیح اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ، خالق کائنات، مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے۔ درود اور سلام نازل ہو اس دنیا فانی کی طرف بھیجے گئے تمام انبیاء اور رسول پر بالعموم، اور بالخصوص ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ حضرات گرامی، گزشتہ جمعہ میں اہل کتاب خصوصاً یہود کی مشابہت کے حوالے سے چند باتیں میں نے رکھی تھی، اور اس بات کو ذکر کیا تھا کہ اس موضوع کے انتخاب کا ان حالات میں مقصد کیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ فلسطین کے مسلمانوں پر برابر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، وہاں کے لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، بچوں کو، بوڑھوں کو، عورتوں کو، کسی کو بھی نہیں بخشا جا رہا، اور یہ جو لڑائی ہے یہ مسلمانوں اور یہود کی لڑائی، یہ صرف اسی علاقے کی لڑائی نہیں ہے، یہ صرف فلسطین کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اسلام اور یہود، اسلام اور کفر کا مسئلہ ہے۔ اب اس حالت میں بہت سارے لوگوں کی جانب سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو ہم فلسطین کے مسلمانوں کے حوالے سے کر سکتے ہیں، ان کی ہمدردی کا اظہار کر سکتے ہیں۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ بہت ساری چیزیں ہیں، آپ دعا کریں، آپ اگر کسی بھی اعتبار سے ان کی مدد ہو سکتی ہے اس اعتبار سے آپ ان کی مدد کریں، مالی مدد کریں اگر حکومت اس کی اجازت دیتی ہے تو۔ ساتھ ہی میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ ان سب سے اوپر اگر ہم فلسطین کے مسلمانوں کی ہمدردی اپنے دلوں کے اندر رکھتے ہیں تو ہمیں وہ کام کرنا ہے جس سے کفر ٹوٹتا ہے، جس سے کفر باطل ہوتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ ان کی مخالفت، ان کے طور طریقوں سے ہٹ کر کے اسلامی طور طریقے کو اپنانا۔ کیونکہ آج مسلمانوں کی جو یہ حالت ہوئی ہے، یہ حالت اسی وجہ سے ہوئی ہے کہ مسلمانوں نے ہر چیز میں اہل کفر کو، یہود و نصارہ کو فالو کرنا شروع کر دیا، ان کی اتباع کو شروع کر دیا۔ میں نے اس کی چند مثالیں آپ کے سامنے رکھی تھی۔ میں نے ذکر کیا تھا گزشتہ جمعہ میں کہ خاص طور پر عقیدے کا مسئلہ آپ دیکھیں، عقیدے میں جو انحراف، جو گمراہی، جو غلالت یہود کے یہاں تھی، آج وہی انحراف بلکہ اس سے بدتر انحراف ہمارے معاشرے میں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ انہوں نے اپنے انبیاء کرام کی شان میں غلو کیا، اپنے انبیاء کرام اور صالحین کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا۔ ہمارے یہاں بھی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء کرام اور صالحین کے مقام کو اتنا بلند کیا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام سے آگے بڑھا دیا۔ آج اگر ان لوگوں نے اس طرح کے کفریہ عقائد اختیار کیے تو آج مسلمانوں کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو کفریہ عقائد اختیار کیے ہوئے ہیں اور انہیں عین اسلام سمجھ رہے ہیں اور انہیں عین توحید سمجھ رہے ہیں۔ اس کے بعد میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ اہل کتاب کی مشابہت ہمیں ایک اور چیز میں نہیں کرنی ہے کہ انہوں نے توریت کو پڑھا، انجیل کو پڑھا، احکام الہیہ کو جانا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پیغامات کو سمجھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے عمل نہیں کیا۔ آج اس امت مسلمہ کی جو ذلت ہے وہ اسی بنا پر ہے کہ آج ہم قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، احادیث ہم پڑھ رہے ہیں، احکام الہیہ کا ہمیں علم ہے، نمازیں فرض ہیں اس کا علم ہے، روزے فرض ہیں اس کا علم ہے، لیکن اس کے باوجود ہم پوری کی طرح سے احکام الہیہ سے دستبرداری اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے احکام الہیہ پر عمل کو چھوڑا، آج ہم نے بھی احکام الہیہ پر عمل کو چھوڑا تھا۔ چند اور چیزیں میں آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ کن چیزوں میں ہمیں یہود کی شدید مخالفت کرنی، اور میں نے اسے پہلے ذکر کیا تھا، پھر میں اس کو ذکر کروں کہ اس موضوع کا مقصد اور اس موضوع کی اہمیت کیا ہے۔ کہ جب ہم اہل کفر کی مخالفت کرتے ہیں، خاص طور پر یہود و نصارہ کی مخالفت کرتے ہیں، تو اس سے ان کا مذہب کمزور ہوتا ہے، اس سے ان کی طاقت کمزور ہوتی ہے۔ اگر ہم ان کی ہر چیز میں اتباع کرنے لگے تو گویا کہ ہم ان کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، گویا کہ ہم ان کی تائید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہر چیز میں آپ مخالفت کریں، نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں میں یہود و نصارہ کی مخالفت،
इतनी मुखालफत की कि यहूद तंग आ गए और कहने लगे कि ये आदमी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहने लगे कि ये आदमी क्या चाहता है, हर चीज में हमारी मुखालफत कर रहा है। आप अलैहि सलाम ने इतनी शिद्दत से मुखालफत क्यों की? क्योंकि उनकी मुखालफत इस्लाम को ताकतवर बनाती है और उनकी कौम को और उनकी ताकत और कुव्वत को कमजोर बनाती है। मैं चंद मिसालें और भी आपके सामने जिक्र करूंगा। अकायद के हवाले से एक और चीज है और वो ये है कि इंसान यानी खास तौर पर मुसलमान बेकार की चीजों की तरफ पड़ा हुआ तवहुमात की तरफ पड़ा हुआ। तवहुमात क्या है? यानी ऐसी चीजों को शिफा याबी का जरिया समझना, ऐसी चीजों को मदद का जरिया समझना जिनको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिफा याबी का जरिया करार नहीं दिया। मिसाल के तौर पर जादू है, तावीज गंडे है। ये जादू, ये तावीज गंडे, ये सब यहूदियत का तरीका है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह निसा में जिक्र किया, अलम तरा इलल लदीना उतू नसीबा मिनल किताब युमिनून बिल जिबति वत्ताहू। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिनको किताब का एक हिस्सा दिया गया, यानी जिनको तौरात अता की गई, जिनको आसमानी किताब अता की गई, उनको आपने नहीं देखा? क्या करते हैं वो? युमिनून बिल जिबति वत्ताहू, वो जिबत पर ईमान रखते हैं और ताहूत पर ईमान रखते हैं। पहले तफसीर में उलमा ने जिक्र किया कि अल-जिब्त का माना यहाँ पर अस-सिहर है कि ये लोग जादू पर ईमान रखते हैं और ताग़ूत से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा जिन लोगों की भी इताअत की जाती है उनको अपना माबूद बना देते हैं। ये यहूदियत का तरीका है और यहूदियत का शियार है। बल्कि कुरान करीम में जो सबसे मशहूर आयत है रुकिया के हवाले से, वत्तबअउ मा तत्लु अश-शयातीन अला मुल्क सुलेमान, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें जादू का तज़किरा किया। जादू को कैसे उतारा गया, जादूगर करता क्या है, जादूगर कैसे शौहर और बीवी के दरमियान तफरका पैदा कर देता है, जुदाई पैदा कर देता है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सारी चीजों का तज़किरा इस आयत में किया। और आपको पता है कि ये आयत किसके बारे में है? ये आयत यहूद के बारे में। अल्लाह ताला ने इससे पहले वाली आयत में भी, बाद की आयत में भी यहूद का तज़किरा किया। अल्लाह ताला ने इस बात का तज़किरा किया कि जो किताब अल्लाह ने उन्हें अता की थी, आसमानी किताब जिसके अंदर हिदायत थी, जिसके अंदर शिफायाबी थी, जिसके अंदर हर चीज का जवाब मौजूद था, इन लोगों ने उस किताब को साइड करके जादू का सहारा लिया। आज हमारे उम्मत मुस्लिमा में आप देखें कितने लोग जादू कर रहे हैं, जादू करवा रहे हैं। बहुत अच्छे अच्छे लोग, उन लोगों का अकीदा जादू पर हो गया है। लोग ये समझते हैं कि अगर हमें अपने बिजनेस में तरक्की चाहिए तो हमें दूसरों के बिजनेस पर जादू कराना पड़ेगा, दूसरों की दुकानों पर जादू कराना पड़ेगा। हालांकि हमारी शरीयत इस्लामिया ने, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने, नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जादू के बारे में खतरनाक बातें बयान फरमाई। जो आयत में जिसकी तरफ इशारा किया अभी, इस आयत में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने तीन मर्तबा जादू को कुफ्र से ताबीर दिया, तीन मर्तबा। फला तकफुर का माना ये है कि जादू सीख करके कुफ्र ना करे इंसान। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने तीन मर्तबा इसको कुफ्र करार दिया और इसी वजह से शरीयत इस्लामिया में जादूगर की सजा कत्ल है। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, हजरत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, उनके दौरे हुकूमत में जादूगरों को पकड़ा गया और उनको कत्ल कर दिया गया। जादूगर ऐसा शख्स है कि अगर उसको गिरफ्तार कर लिया गया, उसको पकड़ लिया गया और वो ये कहने लगे कि मैं तौबा करता हूँ, मैं माफी मांगता हूँ, आज से मैं जादू नहीं करूंगा, इसके बावजूद अहले इल्म का कहना है कि उसको कत्ल कर दिया जाएगा। वजह क्या है कि उसके पास ऐसा खतरनाक इल्म है कि वो अगरचे आज आपके सामने तौबा का इजहार कर रहा है लेकिन वो कल फिर से निकल करके जादू करने लगे, आप मामूल और महफूज नहीं। और जादू का समाज और मुआशरे पर बहुत खतरनाक असर पड़ता है, बहुत बुरा असर पड़ता है, लोगों के अकीदे खराब हो जाते हैं। आज हम लोगों के अकीदे खराब हुए हैं कि नहीं हुए? हम में से अक्सर बेशतर का मसला ऐसा हो गया कि अगर कोई छोटी मोटी तकलीफ, छोटी मोटी मुसीबत आ गई, अगर किसी का माश नहीं चल रहा है, अगर किसी की रोजी रोटी नहीं चल रही, किसी का काम काज नहीं चल रहा है, घर में कोई बीमार पड़ गया और उसकी बीमारी थोड़ी तवील हो गई, सबसे पहले हमारा जहन जिस पर जाता है वो जादू के ऊपर जाता है, किसके ऊपर जादू कर दिया है। अब पहुंच जाते हैं रुकिया करने वालों के पास, दुआ कराने के लिए पहुंच जाते हैं कि इनको जादू का असर हो गया। जादू हक है, जादू का इनकार मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिस तरीके से हम लोगों ने जादू को देखा है या समझा, इस तरीके से जादू का असर नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जादू को फितना बनाया है लेकिन जादू का इतना असर बाकी नहीं रखा है। वरना ये जो इलेक्शन कैंपेन हो रहे हैं, इलेक्शन कैंपेन करने की जरूरत नहीं होती, जादू के जरिए से पार्टियां जीत जाती। जो बड़े बड़े बिजनेसमैन बन रहे हैं, मिलियन और ट्रिलियन के मालिक बन रहे हैं, ये लोग इतनी मेहनत नहीं करते। ये बिजनेसमैन सुबह शाम एक नहीं करते, लोग जादू कराते और बड़े बड़े बिजनेसमैन बन जाते।
आदमी अगर तरक्की करता है ना किसी भी एतबार से, दीन और दुनिया दोनों के एतबार से, मेहनत के बिना पर करता है। अगर जादू के जरिए चीजें आसान होती तो हर शख्स जादू करा सकता। इतना लोगों के पास पैसा है ना कि दुनिया के बड़े बड़े जादूगरों को इकट्ठा कर सकते हैं अपने पास। लेकिन जादू का असर है, लेकिन इतना बड़ा असर नहीं है कि पूरी दुनिया की चीजें बदल दी जाए। तो इसलिए हमारा जो अकीदा है खराब हुआ इस बिना पर, जादू में मशगूल होने के बिना पर, कि यहूदियों का तर्ज अमल है। इस तर्ज अमल में हमें उनकी मुखालफत करनी है। मुसीबतें जो आती हैं, तकलीफें जो आती हैं, हो सकता है कि उसकी वजह जादू हो सकता है, मुमकिन है, लेकिन हमेशा उसकी वजह जादू ही है ऐसा जरूरी नहीं। अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंचती है वो तुम्हारे अपने अमल की वजह से पहुंचती है। अगर कोई तकलीफ पहुंच रही है, सलफ ने एक मनहज हमारे लिए कायम किया है, अगर कोई मुसीबत है तो आपको सबसे पहले जिस चीज पर तवज्जो देनी है अपने अमल पर तवज्जो देनी। हमारा अमल कितना अच्छा है, हमारे फराइज कितने मुकम्मल हो रहे हैं, हमारे दीनदारी कितनी ज्यादा है। अगर आपकी ये सारी चीजें अच्छी हैं, आप सारी चीजों में परफेक्ट नजर आते हैं, तो फिर आप दूसरे असबाब को देख सकते हैं। लेकिन हम में से कौन इस बात का दावा करता है कि हम 100% दीनदार हैं, हमारे यहाँ कोई खामी नहीं है, हमारे यहाँ कोई गलती नहीं है। सलफ का तो मामला ये था कि अगर उनका, मैंने जिक्र किया कि अगर उनका जानवर भी जिसको उन्होंने पाला है, अगर वो जानवर भी उनको सताता था, उनको तकलीफ देता था, तो वो सबसे पहले ये बात कहते थे कि ये मेरे किसी ना किसी गुनाह की बिना पर होगा। मैंने कोई गुनाह किया तो मेरा बकरा मुझे सता रहा है, मेरी मुर्गी मुझे सता रही, मेरा पालतू जानवर मुझे सता रहा है। और हम लोगों के यहाँ कुछ भी हो जाता है, सब कुछ जादू नजरे पर और इन सारी चीजों पर हमारा जहन चला जाता है। यहूद का ये तर्ज अमल है, इस तर्ज अमल में हमें उनकी मुखालफत करनी। साथ ही साथ जादू के बाद, यानी जादू की बदामीदगी की वजह से जो चीज पैदा होती है वो तावीज गड्ढे, और ऐसे लोगों के पास जाकर के रुकिया कराना जो लोग जाहिल होते हैं, जो अरबी का एक जुमला भी सही तौर पर नहीं पढ़ सकते, जिनमें से बाद लोगों को कभी कभार सूरह फातिहा पढ़नी भी सही नहीं आती, ऐसे लोगों के पास हम पहुंच जाते हैं, उनसे रुकिया कराते हैं, उनसे दम कराते हैं। कभी कभार वो तो जाहिरी तौर पर कुछ आयात और कुछ सूरतें पढ़ते हैं, लेकिन बातरी तौर पर वो शिर्क का सहारा लेते हैं। कभी फिरौन का सहारा लेते हैं, कभी हामान का सहारा लेते हैं, कभी कारून का सहारा लेते हैं, कभी जिन्नात का सहारा लेते हैं, कभी शैतानों का सहारा लेते हैं। तावीज़ें देखिए, जो तावीज़ें लिख करके दी जाती है मुसलमान लोगों की जानिब से, पीरों की जानिब से। आप तावीज़ों में देखिए, मैंने खुद देखा है तावीज में, उसमें फिरौन, हामान, कारून, शद्दा, ऐसे काफिरों और मुजरिमों का नाम लिखा गया। क्या वजह है तावीज में इन लोगों का नाम लिखने की, क्या वजह है? असल में इन लोगों के नाम जो है ना शैतानी नाम है, और ये लोग शैतान के जरिए से आपका इलाज करने की कोशिश करते हैं। इस वजह से इन लोगों का नाम लेकर के शैतान को खुश करते हैं कि मैं इनका मुंतबे हूँ, मैं इनको फॉलो करने वाला हूँ, फिरौन, हामान, शद्दा वगैरह। ये इनका अकीदा इतना खतरनाक अकीदा हो चुका है, इतना खतरनाक अकीदा। तावीज गंडों का मामला तो नेक्स्ट लेवल पर जा चुका है हमारे माशरे के। ऐसी ऐसी बेहूदा चीजें मौजूद हैं। कुछ लोगों के ताल्लुक से भी सुना गया कि कभी उन लोगों ने शैतानियत में मुब्तला होकर के पेशाब के कतरों से आयात को भी लिखना शुरू कर दिया। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये शैतानियत होती है, जब शैतान की तरफ आप जाएंगे, शैतान की इत्तिबा में आप जाएंगे, तो फिर शैतान आपको यहीं पर नहीं छोड़ेगा, आपको कुफ्र की इतनी दूर वादियों में ले जाकर के धकेलेगा कि फिर वहां से आपके लिए पलट करके वापस आना मुमकिन नहीं है। तावीज़ गंडों की जो इब्तिदा है या तावीज़ गंडों की जो पहचान हो यहूदियत से, मिसाल के तौर पर सुन अबू दाऊद और सुन बिन माजा में रिवायत है, अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की अहलिया है ज़ैनब बिन फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, वो बीमार पड़ी और उनको कुछ उनके जिस्म में स्किन प्रॉब्लम हुई, चमड़े की प्रॉब्लम हुई, दाढ़ी सूखपन आ गया उनके चमड़े। उन्होंने बहुत इलाज किया, दवा वगैरह इलाज किया, लेकिन उनका वो उनकी जो बीमारी थी वो बीमारी खत्म नहीं हुई। तो एक यहूदिया औरत उनके घर पे आती थी, उस यहूदिया औरत ने आकर के उनको कहा कि मेरे पास कुछ ऐसा दम है, मेरे पास एक तावीज है, मैं वो तावीज तुमको दूंगी, उस तावीज को तुम पहनना और वो मैं दम करूंगी, उस दम के जरिए से तुम्हारी ये बीमारी खत्म हो जाएगी। हजरत ज़ैनब बिन्त फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो सहाबिया है और एक सहाबी की बीवी है, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी, उनको इस ताल्लुक से इल्म नहीं था। उन्होंने कहा कि हो सकता है कि अहले किताब में से तौरात वगैरह पढ़ने वाले लोग हैं, हो सकता है कि शरीयत के मुताबिक यानी सही तरीके के मुताबिक मेरा इलाज करे। चुनांचे उन्होंने उसको इजाजत दे दी उस यहूदिया को, और वो आकर के इलाज उसने करना शुरू कर दिया, और एक तावीज भी अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी को उसने दिया। चंद दिनों के बाद एक मरतबा अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु जब अपने घर में आए तो वो यहूदिया औरत वहीं पर मौजूद थी,
और वो अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से भागती थी क्योंकि अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके खिलाफ बहुत सख्त थे। फरमाती हैं ज़ैनब जो अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी है कि जब अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु घर में आते तो थोड़ा खिखारते हुए और आवाज करते हुए आते ताकि घर के लोगों को पता चल जाए कि मैं घर में दाखिल होने वाला हूँ। उन लोगों का अदब था कि घर में दाखिल होते तो अचानक दाखिल नहीं हो जाते, कौन किस हालत में, अपने घर के लोग भी किस हालत में है पता नहीं, वो लोग थोड़ा ठीक ठाक हो जाए अगर मुरतब होना चाहते हैं। ये तरीका होता है अगर आपने घर में भी जाए तो इशारा कर दें कि मैं घर में आने वाला। तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाहर से आवाज लगाई, जब उनकी अहलिया ने महसूस किया कि आने वाले हैं तो उस यहूदिया को अपने पलंग के नीचे बैठा दिया और कहा उन्होंने कि हमारा जो पलंग था, हमारा जो बेड था, उसके पाए थोड़े लंबे थे तो वो जो यहूदिया औरत थी वो उसके अंदर घुस करके बैठ गई। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु आए और आपने अंदाजा लगा लिया कि कोई यहाँ पर आया है और शायद आपने तावीज भी देखी। आपने जब तावीज देखी तो पूछा कि ये क्या है, ये तुम क्या अमल कर रही हो। तो ज़ैनब जो थी उन्होंने पूरा वाकया अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने जिक्र किया कि ऐसा ऐसा है, इसमें मेरे लिए रुकिया किया गया है, इसमें मेरे लिए दम किया गया है, मैं इसको इलाज के तौर पर इस्तेमाल कर रही हूँ। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु सख्त नाराज हुए। आपने कहा कि अब्दुल्लाह बिन मसूद के यानी अपना नाम लेकर के कहा कि अब्दुल्लाह बिन मसूद के घर वालों को इन शिरकिया चीजों की चंदा जरूरत नहीं है, कतई जरूरत नहीं, ये चीजें मेरे घर के अंदर नहीं आनी चाहिए। फिर आपने उसी वक्त एक हदीस बयान की, फरमाया समीतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है इन रुका वत्तबाइम वत्तिबलत शिरकुन कि ये जो गैर शरीई झाड़ फूंक हुआ करते हैं, ये जो मंत्र लोग पढ़ते हैं अपनी अपनी जबानों में, वत्तबाइमा ये जो ताबीज और गंडे लटकाए जाते हैं, वत्तिबलता और ये जो खास अमल किया जाता है लोगों के दरमियान मोहब्बत पैदा करने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये सारी सारी की सारी चीजें शिरकिया उमूर है। आपने फरमाया कि शिर्क है जो तुम कर रही हो। उसके बाद उनकी बीवी ने कहा कि नहीं, मैंने इसका तजर्बा किया है, इससे हमें फायदा होता है। हमारे यहाँ के बहुत सारे लोग भी बोलते हैं ना कि मैंने जब ताबीज रखा तो मुझे फायदा हुआ, तजर्बा हुआ। ये शैतान आपके साथ करता है। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने जिक्र किया, उन्होंने कहा, उनकी बीवी ने कहा कि मेरी एक मरतबा आँख बहती थी, आँख से बहुत आंसू निकलता था, तो मैं गई थी मार्केट में, एक यहूद ने मुझे कुछ ताबीज लिख करके दिया था, तो उस ताबीज को जब मैं अपने आंख में लगाती थी और बाज रिवायत में है कि जब उसको पढ़ करके दम करती थी तो आंसू रुक जाते थे और जब मैं दम नहीं करती थी तो आंसू जारी हो जाते थे। तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने फरमाया ये शैतान है जो तुम्हें फितने में मुबतला कर रहा है। जब तुम्हारे आंसू आते थे तो ये शैतान का चौका लगाता था तुम्हारी आंख में, उंगली डालता था ताकि आंसू निकले, ताकि तुम ये शिरकिया काम करो, और जब तुम ये शिरकिया काम कर लेती थी तो शैतान तुम्हें फितने में मुबतला करने के लिए उस अमल को रोक देता था और तुम्हारे आंसू बंद हो जाते थे। फिर अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि इन सब शिरकिया उमूर की हमें बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम हमें दी है वो तालीम हमारे लिए काफी है। आपने कहा कि अगर इस तरह की कोई बीमारी हो तो एक दुआ पढ़ लो, अपने उस जगह पर हाथ रख करके जिस जगह पर तकलीफ है, आंख में तकलीफ है, आंख में हाथ रख करके ये दुआ पढ़ लो, अल्लाह सुभानहू व तआला तुम्हें शिफा देगा। अल्लाहुम्मा रब्बन नास अधिबिल बस वश्फी अंता शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउक शिफाअन ला युगादिरु सक़मा। इस सूरह दाऊद और सूरह माजा की जो मुकम्मल रिवायत है मैंने उसका खुलासा आपके सामने जिक्र किया है। इससे पता ये चला कि ताबीज और घंटों का काम किसका अमल है, ये यहूद का अमल, और हमेशा से ये लोग यही अमल करते हैं। हत्ता कि आज के जमाने के जो यहूद हैं वो अपने दीन से दूर हैं लेकिन उनके यहाँ ताबीज और घंटों का बहुत बड़ा एहतमाम पाया जाता है। मैंने एक न्यूज़पेपर अरब के न्यूज़पेपर में मैंने देखा कि एक न्यूज वहां पर शायद की गई कि इसराइल में एक बहुत बड़े उनके आलिम ने, यहूदी आलिम ने, एक ताबीज को अपने हाथ से लिखा था जो उनके यहाँ बहुत मुकद्दस समझा जाता था वो आलिम। बाद में उस आलिम की वफात के बाद उसके हाथ की लिखी हुई ताबीज को बेचने का इरादा हुआ, ऑक्शन किया गया, लोगों को बुलाया गया कि कौन खरीदना चाहता है, कौन ज्यादा से ज्यादा इसका पैसा देना चाहता है, बोली लगी उसकी और मिलियन में जाकर के वो ताबीज बिका। यानी एक ताबीज को उन्होंने इतना ज्यादा पैसा खर्च करके खरीदा, ये उन लोगों का अकीदा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये अकीदा हम मुसलमानों के अंदर भी आ चुका है। और ये जो मस्त कौमें होती है, जलील कौमें होती हैं, जब किसी कौम के ना इंतहा का वक्त आ जाता है तो उन लोगों की हमेशा ये निशानी रही है कि अहम चीजों को छोड़ करके गैर अहम चीजों में वो मशगूल हो जाए। आज हमारा मामला बिल्कुल वैसा है कि हमने अहम चीजें, अकीदा है, मनहज है, इबादात है, फराइज है, हलाल और हराम के मसाइल हैं, इन सब चीजों को छोड़ करके पूरी तवज्जो हमने अपनी दुआ और ताबीज में रख ली।
आज लोग नमाज नहीं पढ़ेंगे, लेकिन अगर कोई मसला हुआ तो तावीज पर उनका पूरा यकीन होगा कि तावीज हम करेंगे तो सही हो जाए। आज लोग इबादतें नहीं करेंगे, लेकिन मजार पर जाकर के कुर्बानी करने और फातिहा पढ़ने को वो सबसे बड़ा शिफायाबी का जरिया समझते हैं। ये पस्त कौमों की बहुत बड़ी अलामत है। यहूद के ऊपर जो लानत हुई, यहूद को अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो रांदे दरगाह करार दिया, उसकी वजह ये है कि उन्होंने तौरात को छोड़ा, मूसा अलैहिस्सलाम के लाए हुए दीन को छोड़ा, ईसा अलैहिस्सलाम के लाए हुए मजहब को छोड़ा और इस तरह के जादू और तावीज गंडों की बेकार सी चीजों में पड़ गए। यहाँ पर एक अहम चीज की वजाहत में कर देना मुनासिब समझता हूँ कि बाज लोग ये समझते हैं कि तावीज गंडे सिर्फ और सिर्फ वो हराम है जो शिरकिया तावीज हो, जिनके अंदर शिर्क पाया जाए, जिनके अंदर खुराफात पाई जाए। यहाँ पर वजाहत मैं ये करना चाहता हूँ कि तावीज जो लटकाई जाती है, हर किस्म की तावीज हराम है, हर किस्म की तावीज नाजायज। चाहे आप उसमें शिरकिया उमूर लिखें, अगर शिरकिया उमूर लिखते हैं, शिरकिया तावीज है वो तो वाज़ेह तौर पर शिर्क है, लेकिन अगर शिर्किया तावीजात नहीं है, अगर कुरान करीम की आयतें लिख करके भी कोई तावीज बनाता है तो ये अमल भी जायज नहीं है। वजह क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमूमी तौर पर इरशाद फरमाया, मन तअल्लक तमीमतन फकत अशरक, जिसने तावीज लटकाई उसने शिर्क किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्क नहीं किया कि कुरान की तावीज या गैर कुरान की तावीज। आपने उमूमी तौर पर कहा कि लटकी हुई चीज, जो भी चीजें आप लटकाएंगे वो चीज क्या है, वो शिर्क में आ जाए। इसी तरह से अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत भी मैंने आपके सामने बयान की अभी थोड़ी देर पहले कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान की, इन रूपा व तबाईम व तिबला तशरकुल, कि ये जो गैर शरीई झाड़ फूंक है और तावीजात हैं जिनको लटकाया जाता है, ये सब के सब क्या है, शिर्क है। नबी अलैहि सल्लतु वसल्लम ने बगैर किसी तफरीक के हर चीज को, यानी हर लटकाई हुई चीज को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क करार दिया। और इसी तरह से अहले इल्म जिक्र करते हैं, उसके ताल्लुक से सहीह रिवायत भी है लेकिन उसका मफहूम सही है। अहले इल्म ने जिक्र किया, मन तअल्लक शैअन हुकी दलील, ये दूसरी दलील है कि अगर कोई शख्स कोई चीज लटकाता है वो उसी के सुपुर्द हो जाता है, उसका भरोसा उसी के ऊपर हो जाता है। हमारे यहाँ तावीज लटकाने वालों का भरोसा अल्लाह पर नहीं होता, उस लटकी हुई चीज पर होता है। क्या बोलते हैं, हमारे गर्दन में तावीज लटकी हुई है, अब इस तावीज के बाद हमें कुछ हो सकता है क्या? ये तावीज हमारी हिफाजत करेगा, ये तावीज हमारी हिफाजत करेगा, हमें बचाएगा। तवक्कुल अल्लाह पर होना चाहिए था, भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए था, लेकिन भरोसा कहाँ हो गया, तावीज पर हो गया। ये कुरान करीम की तावीज ही क्यों ना हो। इसी तरह से अगर कुरान करीम की तावीज को इंसान लटकाता है तो उसकी हुरमत की पाबंदी भी की जाती। आते हैं इंसान ने गले में तावीज पहन दिया, अब इस तावीज को पहन करके वो कहाँ कहाँ नहीं जाता, हर जगह जाता है, वॉशरूम में भी जा रहा है, अपनी बीवी के भी करीब हो रहा, बीवी ने पहना वो शौहर के करीब हो रही, सारे मामला क्या तावीजें उतारी जाती। कुरान करीम की आयत आपके गर्दन में लटकी हुई है और आप उस आयत को लेकर के आप वॉशरूम में दाखिल हो, क्या कुरान करीम या आयतों के लिखे हुए बरकात को लेकर के वॉशरूम में दाखिल हुआ जा सकता है? बिल्कुल नहीं। एक चौथी दलील ये है कि कुरान तावीज पहनना भी जायज नहीं है। उसकी वजह यह है कि अगर कुरानी तावीज पहनने की इजाजत दे दी जाए तो उसके सहारे से शिर्क हमारे माशरे के अंदर दाखिल होता है। आज इन लोगों ने कुरान करीम की तावीज को जायज करार देकर के हर तरह की तावीज को अपने यहाँ जायज मान लिया। मैंने जिक्र किया आपके सामने कि बहुत सारी तावीजों को देखा गया कि उनके अंदर शिर्किया बातें लिखी हुई है, फिरौन, शद्दाद, हमान, कारून वगैरह का नाम लिखा गया। आप फिर साहब के पास जा रहे हैं, मौलवी साहब के पास जा रहे हैं, वो आपको तावीज बना करके दे रहे हैं, आपकी हिम्मत है कि तावीज आप खोल करके देखने के क्या लिखा हुआ? लोगों का अकीदा इतना खराब है कि वो ये समझते हैं कि अगर तावीज खोल दिया तो कोई बहुत बड़ी आफत आ जाएगी। तावीज नहीं खोलते कभी भी, आप तावीज खोल करके कभी आप देख लें, बहुत सारी मरतबा ऐसा देखा गया, कभी कभार तो सारे फातिहे वगैरह लिखी रहती है, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो इस तरह की शिर्किया चीजों को लिख करके आपके गर्दन में लटका देते हैं और आप शिर्क को लेकर के घूम रहे हो। तो कुरान करीम की तावीज का नाम लेकर के शिर्किया चीजों को दाखिल किया जा रहा है, बेहुदा चीजों को माशरे के अंदर दाखिल किया जा रहा है। इसलिए सद्दे जरिया का तकाजा ये है, चोर दरवाजों को बंद करने का तकाजा ये है कि हर तरह की तावीज को नाजायज करार दिया जाए। और यहाँ पर एक अहम मसला ये भी है कि सहाबे किराम में जरूर इस मसले को लेकर के इख्तलाफ था। कुछ लोग कुछ दलीलें बयान करते हैं, जैसे अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के बारे में बयान करते हैं कि वो अपने बच्चों के गर्दन में लिख करके लटका दिया करते थे, उन बच्चों के जो कुरान करीम याद नहीं कर सकते थे। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में भी इसी तरह की रिवायत आती। तो ये बात मुसल्लम है कि सहाबे किराम के यहाँ इस मसले में इख्तलाफ था, लेकिन जब सहाबे किराम का किसी मसले में इख्तलाफ हो जाए
तो शरीयत हमें क्या तालीम देती है, वइन तनाज़अतुम फी शैइ फुरुद्दूहु इला अल्लाहि वर रसूल, अगर तुम्हारा इख्तिलाफ किसी चीज में हो जाए अल्लाह उसके रसूल की तरफ लौटाओ। तो जब हमने इस मसले को अल्लाह उसके रसूल की तरफ लौटाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वाज़ह हदीस हमें मिली कि अगर कोई शख्स कोई चीज लटकाता है तो उसने शिर्क किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर फर्क के बयान किया, लिहाजा यहाँ पर सहाबे किराम का इख्तिलाफ मायना नहीं रखेगा, सहाबे किराम के इख्तिलाफ का कोई मफहूम बाकी नहीं रहेगा। लिहाजा खुलासा ये है कि तावीज के मामले में भी हमें और आपको यहूद की मुखालफत करनी, कोई बीमारी आ जाए रुकिया आप करिए, रुकिया शरिया सूरह फातिहा आप पढ़ें, आप कुल पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, दुआएं जो याद हैं आपको दुआएं याद ना हो आप अहले इल्म से राबता करें, उनसे दुआएं आप सीखें, उनके जरिए से अपने ऊपर दम करें, घर वालों के ऊपर दम करें, अल्लाह सुब्हानहु व तआला शिफाया भी देने वाला है। मोहतरम हाजरीन मेरे भाई और दोस्तों, यहूद की हमें हर चीज में मुखालफत करनी। मैंने चंद चीजें इससे पहले भी जिक्र की थी, एक और अहम चीज यहाँ पर और ये है कि हमारी खवातीन के लिए खुसूसी तौर पर यहूद मर्द और यहूद औरतों की मुखालफत करना जरूरी है। यहूद के यहाँ यानी खास तौर पर यहूदी खवातीन के यहाँ गैर शरीयी ज़ेब व ज़ीनत का इख्तियार करना पाया जाता था, और ये भी उनके तरीकों में से है, ये भी उनके रास्तों में से है। सही बुखारी की रिवायत है, सही मुस्लिम में भी हदीस मौजूद है, हुमैद बिन अब्द अर्रहमान अल-हमयरी रहिमहुल्लाह रिवायत करते हैं, आप फरमाते हैं कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने दौरे हुकूमत में मदीना के अंदर आए, आपने खुतबा दिया और खुतबे में आप रो बाल का एक गुच्छा लेकर के आए, जिसको विग कहा जाता है, इजाफी बाल जो लगाती है खवातीन। अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसको अब खुतबे में अपने साथ लेकर के आए, जो आपके जो फौजी थे, जो आपके बॉडीगार्ड थे, एक बॉडीगार्ड के हाथ में वो बाल का गुच्छा था, आपने खुतबा दिया जुमा का खुतबा देते देते उस बाल को अपने हाथ में लिया और दिखाया और कहा कि अय्या उलमा हुकुम, तुम्हारे उलमा कहाँ है, ये चीजें तुम्हारे मार्केट में फरोख्त हो रही है, तुम्हारे बाजारों में बेची जा रही, तुम्हारे उलमा कहाँ है, इन चीजों से मना क्यों नहीं करते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाई, आपने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, इन्नमा हलकत बनु इसराइल हीन अत्तखद हाज़िही निसाउहुम, कि बनु इसराइल उस वक्त हलाक हो गए, बर्बाद हो गए, जब उनकी औरतों ने इस तरह से झूठी से ज़ीनत को इख्तियार करना शुरू कर दिया। अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस तरह की हराम से ज़ीनत को किसकी तरफ मंसूब किया, बनु इसराइल की तरफ मंसूब किया, यहूद की तरफ मंसूब किया। तो जितने भी गैर शरीयी ज़ेब व ज़ीनत हैं आज बहुत सारे तरीके हैं, मुझे खुद भी नहीं मालूम कि क्या क्या तरीके फॉलो किए जाते हैं। ख़वातीन को ज्यादा बेहतर तौर पर पता होता है कि कौन सी चीजें शरीयत के मुताबिक हैं, कौन सी चीजें शरीयत के खिलाफ हैं। शरीयत के मुताबिक जो ज़ेब व ज़ीनत हैं आप बिना शुबा उनको इख्तियार करें, इस्तेमाल करें, लेकिन शरीयत के खिलाफ जितनी भी चीजें हैं उसमें हमें अपने आप को रोक करके रखना, उन चीजों में अहले किताब की मुखालफत करना, ये दरअसल फिलिस्तीन के मुसलमानों के साथ हमदर्दी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे उमूर में यहूद की मुखालफत की। अब मैं आखिर में बस इख्तिसार के साथ में चंद चीजों को जिक्र करके अपनी बात खत्म करूंगा कि आप देखो कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनी छोटी छोटी चीजों में उनकी मुखालफत करते थे और आज हमने बड़ी बड़ी चीजों में उनकी मुखालफत करना शुरू कर दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आशूरा का रोजा रखने में उनकी मुखालफत की, ये बातें बार बार आती रहती है, इसलिए मैं सिर्फ इशारा कर रहा हूँ। आशूरा का रोजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 मुहर्रम को रखा करते थे, बाद में पता चला कि यहूद भी 10 मुहर्रम का रोजा रखते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अगले साल जिंदा रहा तो इनकी मुखालफत में मैं 9 मुहर्रम का भी रोजा रखूंगा, एक दिन पहले का भी रोजा रखूंगा। इसी तरह से मैंने जिक्र किया था इससे पहले कि यहूद अपने जूतों में नमाज नहीं पढ़ा करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जूते पहन करके नमाज पढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस चीज में उनकी मुखालफत करो। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी कहा कि यहूद जो है वो इफ्तार बहुत ताखीर से करते हैं, बहुत एहतियात के बाद करते हैं, तुम लोगों का अमल ये होना चाहिए कि यहूद की मुखालफत करते हुए इफ्तार वक्त होने के बाद फौरन करो। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उम्मत उस वक्त तक खैर में रहेगी जब इफ्तार को उसके अव्वल वक्त में करें। सूरज डूबा, सूरज डूबने के बाद फौरन इफ्तार होना चाहिए, सूरज डूबने के बाद 8 मिनट का 10 मिनट का एहतियात करना यहूद का अमल है जो हमारे मुसलमानों के यहाँ दाखिल हो चुका है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम करने में यहूद की मुखालफत करने से मना किया। यहूद जब सलाम करते थे तो सलाम के अल्फाज नहीं बोलते थे, दूर से इशारा कर देते थे। आज हमारे यहाँ कितने लोग खाली दूर से इशारा करके सलाम करते, अल्फाज नहीं बोलते, इशारे से सलाम करना ये यहूद का तर्ज़ अमल है। और इशारे से सलाम करना, इशारा हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, अहले इल्म ने कहा, लेकिन इशारा आप उस वक्त कर सकते हैं जब आपकी जबान से सलाम के अल्फाज भी निकले।
आप अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बोले अगर अपनी जबान से और दूर कोई आदमी हो तो उसको इशारा कर ले तो कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन अगर आप सलाम के अल्फाज नहीं बोले बस इशारा कर दे तो ये जो तहिया है, ये जो सलाम करने का तरीका है, ये यहूद का तरीका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मूंछों को काटने का, दाढ़ी को बढ़ाने का हुक्म दिया और इसमें भी यहूद की मुखालफत करने का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दाढ़ी के बाल सफेद हो जाते हैं उनको रंगने का हुक्म दिया कि उनको काले रंग के अलावा किसी और रंग में रंगो, वला तशब्बहु बिलयहूद, इसमें भी यहूद की मुशाबहत इख्तियार करने से मना किया। आप देखते चले जाए, जोड़ते चले जाए, गिनते चले जाए, बहुत सारी चीजें हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद की मुखालफत की है, इसी वजह से यहूद का वादा क्या था, जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे डरे हुए रहते थे, कभी उन्होंने सामने आकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत नहीं की, और मुखालफत की तो उनको मदीना से निकाल करके रवाना कर दिया। ये ताकत थी मुसलमानों की, ताकत कहाँ से आती है, अपने इस्लाम और अपने अकीदे पर मजबूत होकर के। और अगर हम उनकी मुवाफ़क़त पे उतर गए, अगर हमने उनके जैसा काम करना शुरू किया तो एक वक्त ऐसा आएगा कि हम ज़ाहिरी तौर पर तो मुसलमान होंगे, बातिनी तौर पर यहूदी होंगे। अल्लामा इब्न क़य्यिम अल-जौज़िया रहिमहुल्लाह ने जिक्र किया है अपनी किताब इग़ासतुल रुहबान में मसाइदिश शैतान में, आपने फरमाया कि अहले किताब की मुशाबहत इख्तियार करने से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए मना किया है क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर मुशाबहत इख्तियार करना ये बातिनी इत्तेफाक का, बातिनी इत्तेहाद का जरिया हुआ करता है। आप ज़ाहिरी तौर पर उनके तौर तरीकों को इख्तियार करेंगे, एक वक्त आएगा कि आप उनके अकीदे को भी सही मानने लगे। और आज हमारे दरमियान ऐसे मुसलमान पैदा होंगे जो इसराइल के मामलात में उसको सपोर्ट करते हुए नजर आए, इसराइल ने जो किया उसने अच्छा किया, तो उनके ऊपर भी तो बमबारी की गई, उनके ऊपर भी तो जुल्म किया गया। आप आज हम उनकी मुवाफ़क़त करते हुए नजर आ रहे हैं, हम उनके ताबे होते हुए नजर आ रहे हैं। ये कहां से हुआ, ये एक दिन का मामला नहीं, एक दिन मेरी राय नहीं बनी, ये पूरी जिंदगी मेरी राय बनी है। पूरी जिंदगी में आप उन्हीं की इत्तिबा कर रहे हैं तो उन्हीं की बोली बोलेंगे, आप उन्हीं की जबान आप बोलेंगे। तो आपने फरमाया अल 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 मुशाबहत बिल ज़ाहिर ज़रीअत इला मुवाफ़क़त अल बातिना, ज़ाहिरी तौर पर मुशाबहत बातिनी तौर पर मुवाफ़क़त की तरफ लेकर के जाती है। क्योंकि जब जब इंसान लोगों की यानी गैर कौमों की मुशाबहत इख्तियार करता है तो दिल उससे मिलता चला जाता है। आप सिर्फ मुशाबहत नहीं करते, आपका दिल उनके दिल के साथ मिलता चला जाएगा। तो इसलिए अगर हम अपने सही इस्लाम पर बाकी रहना चाहते हैं, इस इस्लाम के जरिए से हम अल्लाह सुबहानहु व तआला से इज्जत और गर्वे के ख्वाहिशमंद हैं, तो हमें चाहिए कि हम कुफार की रविश इख्तियार करने से बचें, हम उनके तौर तरीकों को इख्तियार करने से बचें। और ये अमल हमारा सबसे बड़ी हमदर्दी होगी फिलिस्तीन के मुसलमानों के साथ, मजलूम मुसलमानों के साथ, बल्कि दुनिया के अंदर जितने भी लोग सताए जा रहे हैं, किसी भी काफिर के हाथों सताए जा रहे हैं, उनके साथ असल हमदर्दी काफिरों की मुखालफत और काफिरों की अदम इत्तिबा के साथ ही नजर आएगी। और अगर हम उनकी मुवाफ़क़त कर रहे हैं तो फिर हम किसी भी तरीके से मुसलमानों के हमदर्द और खैखा नहीं है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला से दुआ है कि रहमान अलमीन तो हम सबको इस्लाम और ईमान से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा, इस्लामी तौर तरीकों को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमा, अहले कुफ्र की मुशाबहत यहूद और नसारा की मुशाबहत इख्तियार करने से महफूज फरमा, रहमान अलमीन तो हम सबको फराइज़ की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा, रहमान अलमीन तो हम सबको अपने अकीदे की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा, रहमान अलमीन तो हमारे अकीदे को हर तरह की गुमराही और हर तरह की से महफूज फरमा, शिरकिया उमूरों से महफूज फरमा, तावीज गंडों और बेचा तवहुमात से इलाह अलबीन तो हम सब की हिफाजत फरमा, इलाह अलबीन हम सबको पंज वक्त नमाजों की पाबंदी की तौफीक अता फरमा, इलाह अलबीन दीन से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा, हमारे इबादात को शरफ कबूलियत अता फरमा, इलाह अलबीन हम सब के हर तरह के सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा, इलाह अलमीन जो लोग बीमार हैं उनको शिफायाबी अता फरमा, जो मकरूज हैं उनके कर्ज की अदायगी में उनकी मदद फरमा, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, इलाह अलमीन तो फिलिस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, इलाह अलमीन तो उनकी गैब से मदद फरमा, इलाह अलमीन जल्द अज्ज उनके लिए आसानी का सामान मुहैया फरमा, इलाह अलमीन जल्द अज्ज उनके ऊपर से सख्ती का खात्मा फरमा, जालिमों को कैफर गिरदार तक पहुँचा, इलाह अलमीन हम सबको इस्लाम और ईमान पर जिंदा फरमा, और जब हमारा खात्मा हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर हमारा खात्मा फरमा, आमीन। व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।